नमस्कार, स्वागत है आप सभी का स्वर्णमयी टाइम्स में। मैं हूं लक्षिका। रायपुर के एक बड़े हिस्से में पीने के पानी की किल्लत लोगों को होने वाली है, क्योंकि आज 27 मार्च को लाखों लोगों को शाम के वक्त का पानी नहीं मिलेगा। दरअसल रायपुर में एक पाइपलाइन फूटने की वजह से ये अव्यवस्था बनी हुई है और नगर निगम के कर्मचारी पाइपलाइन दुरुस्त करने में लगे हैं और इसी वजह से 27 मार्च की शाम को पानी सप्लाई नहीं होगी और हो सकता है कि 28 की सुबह भी इसका असर पड़ेगा। ऐसे ही खबरों के लिए आप जुड़े रहिए स्वर्णमयी टाइम्स के साथ। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।